फ्रेंड्स, इसका साउंड टेस्टिंग देख लीजिए। ये देखिए, इधर देखिए, ये देखिए, इसको हमने कनेक्ट कर रखा है। ये एम्पलीफायर है, 4440 है। और ये देखिए, यहाँ से हमने मोबाइल कनेक्ट कर रखा है। तो आइए अब इसमें NCS का सॉन्ग प्ले कर लेते हैं ताकि कॉपीराइट ना आए। ये देखिए, ये देखिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक्स।